जल्दी जल्दी काम कर लेता हूँ। सेंटा बस एक क्वार्टर का इंतजाम कर देना। शराबी साला। हो, इसने क्या मांगा होगा? सेंटा बेटा बस बाथरूम साफ कर देना। कैसे कैसे लोग रहते हैं यार यहाँ पर। हो, जरूर इस बच्चे ने अच्छा गिफ्ट मांगा होगा। सेंटा जी मुझे कुछ 5 करोड़ रुपए दे देना। ये नहीं हो सके तो एक आईफोन 16 दे देना। अरे मैं खुद नोकिया चला रहा हूँ। अब इसने क्या मांगा होगा? सेंटा जी आपकी बेटी से सेटिंग करा दो।